12 दिनों में इजराइल और हमास के संघर्ष की कई तस्वीरें आपके सामने से गुजरी होंगी। कई तस्वीरों ने आपके मन को झकझोर दिया होगा, कई तस्वीरों को देखकर आपका मन विचलित हुआ होगा। लेकिन देर रात गाजा के अस्पताल से जो तस्वीरें सामने आई हैं, उसे देखकर किसी का भी दिल बैठ जाए। दावा किया जा रहा है कि अस्पताल पर हुए हमले में अब तक 500 बेकसूरों की मौत हो चुकी है। हमास लगातार ही आरोप लगा रहा है कि इजराइल ने रॉकेट से ये तबाही मचाई है। बारूदी इस गुबार के पीछे नेतन्याहू हैं और इस नरसंहार की स्क्रिप्ट इजराइल की सेना ने लिखी है। लेकिन अब इजराइल ऐसे सबूतों के साथ सामने आया है जो कहीं न कहीं ये साबित कर रहे हैं कि इजराइल इस हमले का कसूरवार नहीं है। ऐसा क्यों, उसे आप कुछ ऐसे समझिए। इस नक्शे पर इजराइल है, गाजा है। गाजा का वो इलाका है जहां अल अहली अस्पताल है और हमास का रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर है। इस तस्वीर को दिखाकर इजराइल की सेना दावा कर रही है कि गाजा के अस्पताल पर जो रॉकेट गिरा वो इजराइल का रॉकेट नहीं है, बल्कि खुद हमास का दागा गया रॉकेट है, जो किसी तकनीकी खामी के चलते फेल हो गया और गाजा में ही बने एक अस्पताल के ऊपर जा गिरा। नतीजा क्या रहा वो आज सबके सामने है। अल अहली अस्पताल में आज लाशों का ढेर लग चुका है। अपनों के नाम कागज की पर्ची में छप गए हैं, शवों की पहचान बोर्ड पर लिख दी गई है और परिजनों की तलाश शुरू हो गई है। वहीं इजराइल के बेकसूर होने के दावे को मुंबई में इजराइल के वाणिज्यिक दूत कोबी शोशानी ने भी सही ठहराया है। At least 5 different angles of the missiles that was launched towards Israel from different angles. After 2 hours that Israel investigated this incident, after the head of the army, the head of the intelligence, and even Al Jazeera think that it's not whatsoever an Israeli attack. Completely. We didn't fire to this area. We saw the rockets sent from Jihad Islamic. It was a wrong direction or launching that fell down near to the hospital. Nothing to do with Israel, none whatsoever. I have to make it in a very clear way. And it's after rumors, hatred, lies and fake news coming up from the Hamas. अटैक के बाद अस्पताल में आग लग गई, भीड़ इधर उधर भागने लगी, अस्पताल के शीशे टूट गए, अस्पताल के हर कोने में शवों के टुकड़े फैल गए। ये हमला मध्य गाजा के अल अहली अस्पताल पर हुआ है, जिसे गाजा पट्टी का आखिरी क्रिश्चियन हॉस्पिटल बताया जा रहा है। इस अस्पताल में बड़ी संख्या में मरीज और अन्य फिलिस्तीनी नागरिक भर्ती थे, लेकिन इजराइल ने साफ कह दिया है कि ऐसा कोई भी रॉकेट उस वक्त इजरायली सेना ने नहीं दागा था। गाजा में तबाही मची है, उसके पीछे उसका हाथ नहीं है। Al Ahli Hospital was hit by a rocket of the Palestinian Islamic Jihad. From the beginning of the fighting, more than 450 rockets, Palestinian shot rockets, fell inside the Gaza Strip. They tried to hit our children, but on the way, hit their own children. The international poison machine immediately accuses Israel. It's really a pity that many around the world are cooperating with them. इजराइल की मुखालफत कर रहे अरब देश इस बयान से जरा भी इत्तेफाक नहीं रखते हैं। उनका आरोप है कि इजराइल ने गाजा को बर्बाद करने के लिए रॉकेट दागा था। रूस ने इजराइल के बेकसूर होने के सबूत तक मांग लिए हैं। वहीं सऊदी अरब ने इस हमले की कड़ी निंदा की है।